A very good morning, everyone, to the everyone present in the class. Today we are going to cover few topics from module 2 under states of matter. We will be basically discussing about the liquid state today. This table you are already aware of. We have discussed in the last class, we have three different states of matter, basic states of matter, gaseous state, liquid state and the solid state. Now this liquid state, jo hume pata hai primarily, kya kya properties hoti hai liquid state ki, liquids ki apni koi definite shape nahi hoti, they take the shape of the container in which we put our liquid, but liquids have a definite volume. Unlike gases where they don't have any definite volume. ठीक है बच्चे, इनकी shape नहीं होती definite, but इनकी volume definite होती है. And the next important characteristics with the liquid state is that molecules are freely arranged in our liquid state. Gases में more freely होते हैं, still the arrangement is free in the liquid state. However, in the solid state, the particles are more systematically arranged. They are basically packed in solids. Next, our molecules possesses high kinetic energy in our liquid state. This makes them different from our solids where the kinetic energy is very low. And the third and fourth and the last important property for our liquids are we cannot compress our liquids. Unlike very easily, we cannot easily compress our liquids like we do our gases. Gases ki tarah hum bahut easily inko compress nahi kar sakte kyunki jo intermolecular distance hai wo comparatively kam hota hai in liquids as compared to gases. They can be compressed but not very easily like you do with your gases. Theek hai bache, this we have already discussed. Today, starting with the liquid state, we will discuss few properties of the liquid. The first property jo hum liquid ki discuss karte hain wo hoti hai vapor pressure. Before going to what vapor pressure is, first we have to understand two phenomenon. One is condensation and another is vaporization, or we also call it evaporation. Kya hota hai bache? Assumingly, this blue liquid is our water. This is our water, H2O. And if I place water in a open container, मैंने एक open container में water को add कर दिया, fill करके रख दिया है container पे, जिस temperature पे वो पड़ा है, रूम टेम्परेचर पे जब वो पड़ा है तो क्या होगा, सरफेस पे जो वाटर के मॉलिक्यूल्स होंगे, लाइक यू सी दिस मॉलिक्यूल ऑफ वाटर प्रेजेंट ऑन द सरफेस. अब हमने बात की कि लिक्विड के हर मॉलिक्यूल के पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होती है, हालांकि वो काइनेटिक एनर्जी आपके सॉलिड पार्टिकल्स से बहुत कम होती है, स्टिल पार्टिकल्स और मॉलिक्यूल्स इन योर लिक्विड पोजेस सम काइनेटिक एनर्जी. So there are chances that the molecules which are present on the surface, they have somewhat higher kinetic energy. Unki itni kinetic energy ho jaye ki wo surface ko easily, surface se easily release out ho jaye. Surface ko chhodke, apne bulk ko chhodke, wo apne upper environment mein ja sake. Itni kinetic energy wo gain kar sakta hai. ठीक है बच्चे, सो क्या होगा, मॉलिक्यूल मेरी सरफेस को छोड़ के इट विल गेट वेपराइज्ड और इवेपोरेटेड एंड फॉर्म्स द वेपर अबव माय लिक्विड. बिकॉज माय कंटेनर इज ओपन, तो जैसे ही मेरे लिक्विड सरफेस को छोड़ के वेपर्स बन रहे हैं, वो वेपर्स मेरे जो कंटेनर है उससे रिलीज आउट हो जाएंगे एंड दे विल पास टू द एनवायरमेंट. अब नेक्स्ट मैं क्या करती हूँ, मैं उस कंटेनर को क्लोज कर देती हूँ. ठीक है बच्चे, क्या होगा, वेपराइजेशन और इवेपोरेशन प्रोसेस जैसा पहले हो रहा था वैसे ही होगा. सरफेस से कुछ मॉलिक्यूल्स
because they possess somewhat higher kinetic energy, so that they can, you know, break the bonds with the like molecules and get released to the environment above your surface. तो क्या होगा, with passing time your closed container will have molecules of water जो liquid state में होंगे, and above that liquid there will be few particles which of water only which are present in the vapor phase. ठीक है बच्चे, सो दिस कन्वर्जन ऑफ अ लिक्विड वाटर मॉलिक्यूल इनटू अ वेपर मॉलिक्यूल और उसकी कन्वर्जन फ्रॉम लिक्विड फेज टू द गैशियस फेज को हम क्या कह देते हैं, वेपराइजेशन और इवेपोरेशन प्रोसेस. सो मेरा कंटेनर क्लोज्ड है, आई हैव वाटर मॉलिक्यूल्स जो लिक्विड फेज में है, आई हैव वाटर मॉलिक्यूल्स जो वेपर फेज में है. बिकॉज द एनवायरमेंट इज क्लोज्ड and this evaporation or vaporization is a dynamic process, ये लगातार चलता रहता है. ऐसा नहीं होता कि एक पार्ट मॉलिक्यूल अगर वेपर बन गया वो वापस लिक्विड फेज में नहीं आ पाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा. तो क्या होगा, विथ पासिंग टाइम मेरी मॉलिक्यूल के पास काइनेटिक एनर्जी है और वो रैंडमली मूव कर रहा है जब उसने वेपर फेज में अपने आप को चेंज कर लिया. ठीक है बच्चे, अब मेरा रैंडम मूवमेंट हो रही है वाटर मॉलिक्यूल की, इट विल स्ट्राइक द वॉल्स ऑफ द कंटेनर एंड द सर्फेस ऑफ माई वाटर मॉलिक्यूल. जब वो स्ट्राइकिंग होगी तो माई वेपर विल लूज सम एनर्जी और अब उसके पास इतनी काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी कि वो मॉलिक्यूल वेपर फेज में रह सके. तो वो क्या होगा, वो कंडेंस हो जाएगा अगेन बैक टू माई लिक्विड फेज. So there will be two processes which will work simultaneously in a closed environment. जब हम किसी भी liquid को उस container में add करते हैं, एक होता है vaporization और evaporation, जिसमें मेरी liquid phase gets converted into my, vapor phase. Second simultaneous process चलेगा, जिसमें vapors get converted back to my liquid state. ठीक है बच्चे, because this process is dynamic. That means लगातार newer molecules are getting vaporized and the vaporized molecules जो मेरे vapors हैं वो condense back हो रहे हैं to my liquid phase. ठीक है बच्चे, but at a particular temperature in that closed environment, अगर मैं container same रखती हूँ और temperature constant रखती हूँ, तो number of my vapors जो present होंगे on the surface that will be constant. हालांकि कौन सा मॉलिक्यूल वेपर फेज में जा रहा है, कौन सा कंडेंस हो रहा है, वो चेंज हो रहा है बिकॉज द एनवायरमेंट इज डायनेमिक, बट द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो वेपर फेज में होंगे, और यू कैन से द मॉलिक्यूल्स विच आर प्रेजेंट इन द यू नो अबव माय सरफेस ऑफ द लिक्विड, दैट विल बी कॉन्स्टेंट एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर एंड वेन आई एम नॉट चेंजिंग द कंटेनर इन विच आई हैव प्लेस्ड माय लिक्विड. अब जो वेपर फॉर्म में मेरे लिक्विड्स हैं, हमने गैसेस की प्रॉपर्टी स्टडी की, उसमें हमने बात की कि गैसेस के पास रैंडम मूवमेंट की प्रोविजन होती है, पार्टिकल्स के पास इतनी सफिशिएंट एनर्जी होती है कि वो रैंडमली मूव कर सकते हैं. जब रैंडमली वो मूव करेंगे दे विल एक्सर्ट सम प्रेशर टू, है ना, हमेशा गैसेस को जब हम गैसेस की बात करते हैं हम कहते हैं गैसेस ऑलवेज एक्सर्ट सम प्रेशर. सो द प्रेशर ऑफ दीज वेपर मॉलिक्यूल्स जो मेरे वाटर के वेपर फेज में गए हुए मॉलिक्यूल्स हैं, उनके वो जो प्रेशर एक्सर्ट करेंगे ऑन द सर्फेस ऑफ माई लिक्विड दैट विल बी माई वेपर प्रेशर. ठीक है बच्चे, सो इफ आई डिफाइन वेपर प्रेशर क्या होगा, द प्रेशर एक्सर्टेड बाय द वेपर्स जो मेरे वेपर्स बने हैं ओवर द सर्फेस ऑफ द लिक्विड when it is in dynamic equilibrium with the liquid at a definite temperature, and this pressure is called your vapor pressure. isme important kya hai ki aapka dynamic equilibrium attain hona chahiye, rate of your vaporization must be equal to your rate of condensation, tabhi aapka dynamic equilibrium hoga. because jab ye dono processes equal honge to mere number of vapor particles जो मॉलिक्यूल्स हैं ऑन द सर्फेस दैट विल बी कॉन्स्टेंट. अब वो वेपर्स जो प्रेशर एक्सर्ट करेंगे ऑन द सर्फेस दैट विल बी माई वेपर प्रेशर. कंडीशन क्या है, मुझे टेम्परेचर फिक्स करके रखना पड़ेगा. ठीक है बच्चे, नाउ
Next important thing in this vapor pressure is when we plot vapor pressure against temperature. जब मैं वेपर प्रेशर को टेम्परेचर के अगेंस्ट प्लॉट करती हूँ, व्हाट आई गेट अ वेपर प्रेशर टेम्परेचर फेज डायग्राम. मुझे एक फेज डायग्राम मिलेगा जिसकी कुछ प्रॉपर्टीज होंगी, और उस फेज डायग्राम से मैं कुछ इम्पॉर्टेंट यू नो अंडरस्टैंडिंग्स, कुछ इम्पॉर्टेंट फाइंडिंग्स जो है वो फाइंड कर सकती हूँ इसी. सो इफ आई स्टडी, आई हैव जस्ट प्लेस्ड वन एग्जाम्पल ऑफ अ वेपर प्रेशर टेम्परेचर फेज डायग्राम. दिस विल हेल्प यू टू नो कि हम क्या प्रॉपर्टीज हैं जो सिंपली बाय लुकिंग एट दिस फेज डायग्राम वी कैन इंटरप्रेट. फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज एज देर इज इंक्रीज इन वेपर प्रेशर, जैसे जैसे हम वेपर प्रेशर इंक्रीज करते हैं टेम्परेचर विल इंक्रीज, और यू कैन से एज आई इंक्रीज द टेम्परेचर माई वेपर प्रेशर विल इंक्रीज. यू कैन ईजिली अंडरस्टैंड दैट. अब हमने बात की पीछे दिस क्लोज इन्वायरमेंट की, हमने कहा एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जब वेपर्स होंगे वो प्रेशर एक्सर्ट करेंगे, दैट विल बी योर वेपर प्रेशर, है ना. अगर मैं टेम्परेचर राइज कर दूँ, ठीक है, पहले मेरा 25 था, नेक्स्ट आई राइज द टेम्परेचर टू 30 डिग्री सेल्सियस, 25 पे जितने मॉलिक्यूल्स ने मेरी सरफेस को मतलब यू नो लीव किया थ्रू द वेपराइजेशन प्रोसेस, वो कम होंगे एज कम्पेयर टू ए 30. Because as I increase the temperature, I am providing extra energy to my particles. Energy unko milegi, that energy will get converted into your kinetic energy. That temperature will benefit your particles to, you know, break their forces of attraction, jo like forces of attractions thi unki. कोहेसिव अट्रैक्शंस थी, उनको ब्रेक करने में हेल्प करेगा, एंड मोर नंबर ऑफ पार्टिकल्स विल लीव योर सर्फेस. जितने पार्टिकल्स आपकी सर्फेस को लीव करके वेपर फेस में जाएंगे, उतना ज़्यादा वो वेपर प्रेशर एग्जर्ट करेंगे, ठीक है बच्चे. सो द फर्स्ट थिंग इज एज यू इंक्रीज द टेम्परेचर यू आर इंक्रीजिंग द वेपर प्रेशर. Second important information which we get from this phase diagram is, for example, I take this blue line. Ab water ki phase diagram mein water ki curve ko sirf dekho. To on the left hand side of my water curve, agar main water ki left hand side dekho, aapne, you will not consider the red and the green line, ethanol or diethyl ether. Just consider the blue line for water. On the left side, agar main baat karungi, water will always be present in liquid form. ठीक है, ये लिक्विड फॉर्म में यहां प्रेजेंट होगा. ऑन द राइट हैंड साइड माय वाटर विल ऑलवेज बी प्रेजेंट इन द गैशियस फॉर्म. सो यू कैन इंटरप्रेट इजिली फ्रॉम दिस फेज डायग्राम. अगर आपको वेपर प्रेशर पता है, आपको आपके कंडीशंस पता है टेम्परेचर एंड वेपर प्रेशर की, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि मेरा वाटर उन कंडीशन में लिक्विड फेज में प्रेजेंट होगा और गैशियस फेज में प्रेजेंट होगा. On this curve, इस कर्व के ऊपर मेरी लिक्विड एंड द वेपर फेज विल बी इन इक्विलिब्रियम. देयर विल बी इक्विलिब्रियम स्टेट प्रेजेंट ऑन इट. सेम अप्लाइज विद द इथेनॉल कर्व, सेम अप्लाइज विद द डाइथाइल ईथर कर्व जो इस डायग्राम में है. कर्व के लेफ्ट हैंड साइड यू विल ऑलवेज हैव द लिक्विड फेज, ऑन द राइट हैंड साइड यू विल ऑलवेज हैव योर गैशियस फेज. ऑन द कर्व बोथ द फेजेस विल एग्जिस्ट इन इक्विलिब्रियम, ठीक है बच्चे. नेक्स्ट इज इफ यू वॉन्ट टू कंपेयर वन और मोर यू नो सॉल्वेंट्स, और आप सिर्फ कर्व को देख के ये बताना चाहते हो कि उनमें से पोलर कौन सा है एंड नॉन पोलर कौन सा है, वो भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो यूजिंग वेपर प्रेशर टेम्परेचर फेज डायग्राम. जितना कर्व आपका लेफ्ट की तरफ मूव करेगा, उतनी नॉन पोलैरिटी इंक्रीज होगी. That means out of these three, diethyl ether will be the most non-polar, you know, liquid. Ethanol will have more polarity than diethyl ether because ethanol ki curve diethyl ether ke right hand side mein hai. And water will be the most polar out of these three. ठीक है, क्योंकि water मेरा सबसे right position पे present है in this phase diagram. Why this is so? Because
जो आपके लेफ्ट हैंड साइड जैसे भी आप मूव करोगे दैट मींस दैट लिक्विड विल शो हाई वेपर प्रेशर. वो लिक्विड अपना हाई वेपर प्रेशर शो करता होगा. हाई वेपर प्रेशर वो क्यों शो कर रहा है? बिकॉज इट विल हैव वीक इंटरमोलिकुलर अट्रैक्टिव फोर्सेस. वाटर बीइंग अ पोलर, having a dipole, you know, particles, molecules into it, dipole-dipole interactions हो रही हैं उसमें, hydrogen bonding बना सकता है, काफ़ी strong interactions हैं आपके molecules के बीच में. So in case of water, आपको बहुत higher temperature provide करना पड़ेगा इन when you compare it with diethyl ether, ताकि आप उन strong forces of attraction को break कर सको. विजविस जो आपकी डाइथाइल ईथर में उतनी स्ट्रॉन्ग फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है ही नहीं, तो आपको बहुत कम टेम्परेचर पे भी आपका डाइथाइल ईथर जो है वो आपका गैशियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है. ठीक है बच्चे, यू कैन इजिली इंटरप्रेट यूजिंग दिस फेज डायग्राम. ये तो मैंने सिर्फ एग्जाम्पल ली इन तीनों की, इनके अलावा भी जो आपके नॉन पोलर होंगे वो लेफ्ट की तरफ उनकी कर्व्स प्रेजेंट होगी, जितना पोलर होगा वो राइट की तरफ, है ना. यू कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम हेयर टू कि राइट की तरफ होगा दैट मीन्स उतना हायर टेम्परेचर आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा कोहेसिव अट्रैक्शंस को ब्रेक करने के लिए. ठीक है, उतना ज्यादा आपको उसको हीट करना पड़ेगा. ठीक है, तभी वो मॉलिक्यूल सरफेस को लीव करेगा. जितने मॉलिक्यूल सर्फेस को लीव करेंगे उतना वेपर प्रेशर वो ज्यादा एक्सर्ट करेगा. ठीक है बच्चे, क्लियर है. नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट टर्म जो नॉर्मली आपको लिखने के लिए आ जाती है दैट इज हीट ऑफ वेपराइजेशन. हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या चीज़ होती है? यू कैन आइडेंटिफाई और यू कैन डिफाइन हीट ऑफ वेपराइजेशन यूजिंग अ क्लॉजियस क्लैपेरॉन इक्वेशन. दिस इक्वेशन बेसिकली एनेबल अस टू एस्टेब्लिश अ रिलेशनशिप बिटवीन एब्सोल्यूट टेम्परेचर, एब्सोल्यूट टेम्परेचर में एंड वेपर प्रेशर, उन दोनों में एक रिलेशनशिप बनाती है. एंड थ्रू दिस इक्वेशन वी कैन एक्सप्लेन व्हाट इज हीट ऑफ वेपराइजेशन. सो दिस इक्वेशन अगर आप देखो तो इक्वेशन क्या कहती है, लॉग ऑफ P1 अपॉन P2 इज इक्वल टू डेल्टा एच वी वेपराइजेशन डिवाइडेड बाय आर 1 अपॉन T2 माइनस 1 अपॉन T1. P1 over here is the vapor pressure at temperature T1 and P2 is the vapor pressure at temperature T2. R you already know is the gas constant. जब आप natural log को log to the base 10 में convert करोगे, you will multiply it with 2.303 over here. ठीक है बच्चे, so if I explain delta HV which is nothing but the molar latent heat of vaporization, it is the heat required by 1 mole of the liquid at its boiling point to change into the vapor state at the same temperature. 1 mole of liquid को अपने boiling point पे change होने के लिए into the vapor phase जो heat चाहिए, that is your molar latent heat of vaporization. ठीक है बच्चे, दिस डेल्टा एच वी इज बेसिकली द मेजर. अब यू आर चेंजिंग अ स्टेट, है ना. कोई भी वैल्यू, कोई भी एक प्रॉपर्टी जो आपकी स्टेट चेंज को उस प्रोसेस के लिए आप उस वैल्यू को या उस कांस्टेंट को आप स्पेसिफाई कर रहे हो, डिफाइन कर रहे हो, तो वो जो वैल्यू होगी, वो जो कांस्टेंट होगा, वो जो प्रॉपर्टी होगी, वो बेसिकली आपकी इंटरमोलिकुलर फोर्सेस की स्ट्रेंथ को बताती है, है ना. यू कैन सिंपली लुक एट द वैल्यू ऑफ दैट प्रॉपर्टी एंड यू कैन इंटरप्रेट सम इंफॉर्मेशन अबाउट द स्ट्रेंथ ऑफ द इंटरमोलिकुलर फोर्सेस. अब डेल्टा एच वी की जितनी हायर वैल्यू होगी उतनी हायर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है, दैट मींस उतना बॉइलिंग पॉइंट पे मैं लेटर आऊंगी, दैट मींस उतना स्ट्रांगली आपके मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं, उतनी हायर आपको एनर्जी देनी पड़ेगी उन कोहेसिव अट्रैक्शंस को ब्रेक करने के लिए. ठीक है बच्चे, सो मूविंग टू द सेकेंड इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ऑफ द लिक्विड स्टेट विच इज द बॉइलिंग पॉइंट.
We already know what is boiling point. To summarize it again, I have again taken that same example jo humne starting mein ki thi, vaporization and condensation. When the rate of vaporization is equal to the rate of condensation, तो जो वेपर्स मेरे बन गए हैं एट दैट टाइम एट द डायनेमिक इक्विलिब्रियम, जो मेरे वेपर्स बन गए हैं वो जो प्रेशर एग्जर्ट करेंगे दैट इज माई वेपर प्रेशर. वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड दैट. सो एज आई इंक्रीज द टेम्परेचर आई हैव श्योर्ड मोर एंड मोर पार्टिकल्स विल यू नो लीव द सर्फेस ऑफ माई लिक्विड एंड दे विल गेट वेपराइज टू माई वेपर फेज. वो वेपर फेज में आ जाएंगे, उतना वेपर प्रेशर इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा. सो बॉइलिंग पॉइंट क्या होती है? ये वो टेम्परेचर होता है लिक्विड का, इट इज द टेम्परेचर ऑफ द लिक्विड व्हेन वेपर प्रेशर इज इक्वल टू द एटमोस्फेरिक प्रेशर, उसको हम कहते हैं उस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट. इफ आई गो बैक टू माई दिस डायग्राम, वेपर प्रेशर टेम्परेचर डायग्राम, तो मेरा यू नो एटमोस्फेरिक प्रेशर इज 760 टॉर की अगर मैं यूनिट्स में बात करूं तो 760 वेपर प्रेशर में इफ आई ड्रॉ स्ट्रेट लाइन, डाइथाइल ईथर का जो टेम्परेचर है दैट इज 34.5, दैट मीन्स अ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ डाइथाइल ईथर इज 34.5 एंड फॉर द रेड लाइन वो कट करता है 78.5, दैट मीन्स द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ योर इथेनॉल इज 78.5 and for water it is 100. So boiling point is, it is that temperature of the liquid when its vapor pressure is equal to the atmospheric pressure. ठीक है बच्चे? कुछ important points हैं बच्चे boiling point में, how the boiling point of the liquid changes. कुछ generalized statements हैं if we study. The first generalized statement is boiling point increases with increase in molecular weight. हमने बात की थी वेंडरवॉल इंटरैक्शंस की एंड अदर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस. वहां हमने ये कहा था कि जितना मॉलिकुलर वेट मॉलिक्यूल्स का हायर होगा उतनी फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन उनकी हायर होती है. जितनी फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन हायर होंगी उतनी उस मॉलिक्यूल का बॉइलिंग पॉइंट हायर होगा, बिकॉज उतना हाई टेम्परेचर हमने हमें प्रोवाइड करना पड़ेगा उस लिक्विड को कि वो सफिशिएंट वेपर प्रेशर अटेन कर ले विच इज इक्वल टू योर एटमोस्फेरिक प्रेशर. ठीक है, एंड इट प्रोवाइड्स द सफिशिएंट एनर्जी टू योर पार्टिकल्स ताकि वो कोहेसिव अट्रैक्शन को ब्रेक कर सके. The second generalized statement is the branch chain compounds have lower boiling point compared to the straight chain compounds. You can explain it by simply saying that the intermolecular forces of attraction in branch chain compounds are comparatively weaker as compared to the straight chain compounds. ठीक है बच्चे? Because ज़्यादा surface area उनका expose हो रहा है, so there are ज़्यादा chances in that molecule straight chain में कि वो ज़्यादा bonds बना सके. ठीक है बच्चे? जितने ज़्यादा इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शंस होंगी उतने स्ट्रॉन्ग कोहेसिव अट्रैक्शंस उस मॉलिक्यूल में होंगी और उतना हायर बॉइलिंग पॉइंट होगा. एल्कोहल्स, द थर्ड जर्नलाइज स्टेटमेंट इज एल्कोहल्स हैव मोर बॉइलिंग पॉइंट देन सेम मॉलिकुलर वेट सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. एल्कोहल्स में OH ग्रुप प्रेजेंट होता है, एल्कोहल्स में OH ग्रुप प्रेजेंट होता है एंड दैट OH ग्रुप कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स. आउट ऑफ ऑल द इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन जो हमने स्टडी की, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है कंपैरेटिवली स्ट्रॉन्गर होती है. ठीक है, अब स्ट्रॉन्गर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है हमारी एल्कोहल में तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा. कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैव अबनॉर्मली हाई बॉइलिंग पॉइंट. Why? Because carboxylic acid, if you remember, they form dimers. Dimers मतलब दो molecules आपस में combine कर जाते. ठीक है बच्चे? आपस में कंबाइन करके एक साइक्लिक स्ट्रक्चर बना लेते हैं. ठीक है बच्चे? दैट अट्रैक्टिव फोर्सेस जो डाइमर बनाने में हेल्प करते हैं वो जनरली स्ट्रॉन्गर हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं. सेम अप्लाइज ओवर हियर, स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन मॉलिक्यूल्स है, कोहेसिव अट्रैक्शन ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा. नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स हैव लोअर बॉइलिंग पॉइंट, पोलर हैव हायर. I don't think I need to explain that again. Dipoles हमारे polar में ही होते हैं. Dipoles have a stronger force of attraction. Non-polars have weaker force of attraction. Semipolar molecules have high boiling point. Here there is an example of benzene and benzene can interact using induction
यू नो इंडक्शन फोर्सेस, जो हमने इंडक्शन फोर्सेस पढ़े थे उसमें, तो बेंजीन में आपके इंडक्टिव फोर्सेस बहुत ज्यादा है, इंड्यूस डाइपोल आप इजीली कर सकते हो बेंजीन मॉलिक्यूल में. सो बेंजीन कम्स अंडर योर सेमीपोलर मॉलिक्यूल्स एंड बेंजीन कैन गेट यू नो यू कैन इंड्यूस डाइपोल इनटू बेंजीन. सो इट हैज समवट हायर बॉइलिंग पॉइंट व्हेन यू कंपेयर इट विद अ नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स. गो थ्रू द few basic things which I have discussed with you today. I will be taking different methods of liquefaction and others later on.